हाय गाइस, वेलकम वेलकम बैक माई चैनल राधा मनोज ऑफिशियल ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। आप सब कैसे हो? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप लोगों ने जो कमेंट किया था हेयर कोम्बिंग का, मैंने वो वीडियो लाया है। आप लोग फुल वॉच करिएगा और अच्छा लगेगा तो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। नाते मुझे याद आ गया कि आप लोग को मैंने प्रॉमिस किया था कि लॉन्ग हेयर कोम्बिंग का वीडियो दूंगी, तो मैंने अभी वो वीडियो बना लिया है और आपको शेयर कर रही हूँ। ओके।